太阳出来，我爬山坡，爬上山坡，我想唱歌。कि मारक चप्पल से घोसले वाले आंखें खाते लगभग तेरी माँ की चदवा घेर साले खाने खाने का इंतजाम कर माधर चोर इनको खर्च लग गए ना तो लगभग फेस्टूर थे के घोसलों वाले太阳出来，我爬山坡，爬上山坡，我想唱歌。कि मारक चप्पल से घोसले वाले आंखें खाते लगभग तेरी माँ की चदवा घेर साले खाने खाने का इंतजाम कर माधर चोर इनको खर्च लग गए ना तो लगभग फेस्टूर थे के घोसलों वाले